क्या आपने कभी सोचा है कि पुराने समय में कबूतर से ही क्यों चिट्ठी भेजी जाती थी, काले कौवे से क्यों नहीं? क्योंकि कबूतर गोरा होता है, इसलिए नहीं, बल्कि वो बहुत ही इंटेलिजेंट और पूरा का पूरा जीपीएस होता है। क्योंकि अगर आप एक मसक्कली को डब्बे में बंद करके कार में रखकर हजारों किलोमीटर दूर जहन्नुम में ले जाके भी छोड़ दोगे तो थोड़ी देर तो कबूतर आसमान में गोल गोल चक्कर लगाएगा और फिर खुद डायरेक्शन का पता लगाकर अपने घर पहुंच जाएगा। पर कैसे? इसका एक्चुअल रीजन साइंटिस्ट भी नहीं जानते। बस उनका मानना है कि ये सूरज और अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड से शायद अपने